हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ये स्टडी ग्रुप बाय शालिनी। आज मैं आप सबके साथ एलकेजी किड्स के लिए उनकी इंग्लिश बुक से फोनिक साउंड ऑफ वॉवेल ए को रीड करने की प्रैक्टिस करेंगे। हम कैसे वर्ड्स को रीड करते हैं और हम ए का प्रोनाउंसिएशन कैसे करते हैं फोनिक साउंड की हेल्प से। हमारे साथ साथ किड्स भी इसको रीड करेंगे और हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। A is the first letter of English। हमारे जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं 26 अल्फ़ाबेट्स हैं, उसमें A लेटर जो है वो फर्स्ट है। जब हम किड्स को A to Z अच्छी तरह से आइडेंटिफाई करना सिखा देते हैं, आफ्टर दैट हम किड्स को फोनिक साउंड्स की हेल्प से रीड करने की प्रैक्टिस कराते हैं। ए फोनिक साउंड में A को हम ए प्रोनाउंसिएट करते हैं। चलिए रीडिंग करना स्टार्ट करते हैं। रीड अलाउड। MAN मैन, HAT हैट, ANT एंट, CAR कार, RAT रैट, BALL ball, FAN fan, BAT bat, CAT cat, BAG bag, VAN van, MAT mat। इस तरह से फोनिक साउंड की हेल्प से अगर हम किड्स को स्टार्टिंग से ही वर्ड्स रीडिंग करना सिखाते हैं तो उनके लिए इंग्लिश को रीडिंग करना, सेंटेंसेस को रीड करना आगे जाके बहुत ही इजी हो जाता है।